गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू. दिस क्लास इज फॉर डिग्री पार्ट वन जूलॉजी ऑनर्स पेपर वन इन विच द सीरीज ऑफ इनवर्टिब्रेट्स एंड प्रोटोजोन्स वी आर स्टडिंग. टूडे वी विल सी अबाउट लेशमानिया डोनोवानी. लेशमानिया डोनोवानी इज अ protozoan. We can see the systematic position of Leishmania donovani. It is in phylum protozoa, subphylum plasmoderma, class mastigophora, order protomonadina, and genus it is Leishmania, and species donovani. Leishmania donovani, it is a protozoan endoparasite. Endoparasite means it found inside the body of the host. Therefore, it is endoparasite, inhabiting the cells of the reticuloendothelial system of human beings. Human beings के reticuloendothelial system के अंदर ये पाया जाता है, इसलिए ये endoparasite है. और ये जो disease cause करता है, cause a disease known as Kalazar or visceral leishmaniasis. ये लेशमानिया डोनोवानी इज द नेम ऑफ दिस पैरासाइट इज नेम्ड आफ्टर द इट्स टू डिस्कवरर लेशमैन एंड डोनोवान. लेशमान जो है मेन 1903 फ्रॉम लंडन एंड डोनोवान फ्रॉम मद्रास इंडिपेंडेंटली डिस्कवर्ड द पैरासाइट इन द स्प्लीन ऑफ द पेशेंट सफरिंग फ्रॉम कालाजार. Now, what about the distribution of this Leishmania donovani? It is widely distributed in all continents except Australia. It is endemic in many places in India, China, Africa, Europe, etc. In India, it is more prevalent in Assam, Bihar, Odisha, Madras, and UP, Eastern UP. Disease is prevalent in the person of all ages, but about 60% of the people suffering from this disease belongs to young generation or young adult group, and rarely children mein kam hota hai below 4 years. Leishmania donovani is an intracellular parasite of man and other mammalian host. It has two forms. Isme abhi we will see. It has two form, or it is a digenetic parasite. It is an endoparasite. That means it found inside the body, but it is a digenetic. Digenetic means it has two host. It is digenetic. That means it has two host. One is primary host and one is secondary host. For example, that means ki Leishmania donovani needs two hosts to complete its life cycle. And there are two clearly distinct forms. One is promastigote form and other is amastigote form. The promastigote forms of the parasite are formed in a sand fly. Sand fly is its secondary host. And that is the genus of its Phelobotamus argentipus. And the second part of the second type of its parasite is amastigote form, and that is found in human. That is the primary host of the parasite in the reticuloendothelial cell of the spleen, bone marrow, liver, and intestinal mucosa and mesenteric lymph nodes. That means it has two parasites. One is man. Primary host is man. And secondary host is sandfly or Phelobotamus argentipus. You can see the clearly two distinct forms of the. This is promastigote form and it is the amastigote form. So Leishmania donovani is a digenetic parasite. I told you that it has two hosts. The primary host is man, whereas the secondary host is sandfly. It occurs in two different forms. Amastigote form, or it is also known as Leishmanian form, and promastigote form, or known as leptomonad form. Amastigote form, it is this one is amastigote form. It is also known as Leishmanian form,
and it is promastigote form or leptomonad form. Now we will deal it separately about these two forms of the parasite. Amastigote form or Leishmanian forms. This one is amastigote. You can see it is a circular structure without flagella, and promastigote is a cylindrical structure with flagella. So amastigote form, during this stage the parasite resides inside the cell of the reticuloendothelial system of man. This amastigote form or Leishmanian form is formed inside the man. Amastigote forms intracellular. ये दिस इज नॉन फ्लैजिलेट. ये देखा आपने, इसमें फ्लैजिला नहीं है. ओवल स्ट्रक्चर है, 2 to 5 म्यू मीटर इन लेंथ एंड 1 to 2.5 म्यू एम इन ब्रेथ. दे कंटेन्स अ सेंट्रल न्यूक्लियस मेजरिंग लेस देन अ वेरी स्मॉल न्यूक्लियस. यू कैन सी दिस इज अ न्यूक्लियस ओवल शेप, अ माइन्यूट स्ट्रक्चर कॉल्ड काइनेटोप्लास्ट लाइट लाइज एट द राइट एंगल ऑफ द न्यूक्लियस. यहाँ पे देखिए आप, ये न्यूक्लियस है, इसके यहाँ पे काइनेटोप्लास्ट, ये काइनेटोप्लास्ट है. कंटेन्स एंड काइनेटोप्लास्ट कंटेन्स अ डीएनए कंटेनिंग बॉडी एंड अ माइटोकॉन्ड्रियल स्ट्रक्चर. अ डेलिकेट फिलामेंट एक्सटेंडिंग फ्रॉम काइनेटोप्लास्ट टू द मार्जिन ऑफ द बॉडी इज एक्सोनियम. यहाँ पे आप देख सकते हैं बेसल बॉडी से एक फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर निकल रहा है, दैट इज एक्सोनियम. तो व्हाट स्ट्रक्चर वी सी इन द एमेस्टिगोट फॉर्म, इट इज एन ओवल फॉर्म, इट हैज अ न्यूक्लियस, इट हैज अ काइनेटोप्लास्ट एंड एन एक्सोनियम. एक्सोनियम जो है रिप्रेजेंट्स द रूट ऑफ द फ्लैजिला. अभी जो नेक्स्ट स्टेज है जिसमें फ्लैजिलम है, तो ये एक्सोनियम आगे जाकर उसी फ्लैजिलम को बनाएगा. अ क्लियर वैक्यूल सराउंड्स द एक्सोनियम. इनसाइड द रेटिकुलो एंडोथेलियल सेल ऑफ द ह्यूमन बींग द एमेस्टिगोट फॉर्म जो है ये डिवाइड करता बार बार एंड मल्टीप्लाई करता है बाय द बाइनरी फिशन. बाइनरी फिशन के थ्रू ये बार बार मल्टीप्लाई करता है. एंड वेन द नंबर ऑफ पैरासाइट इनसाइड द होस्ट रीचेज बिटवीन 50 to 200, जब नंबर बहुत बढ़ जाता है, तब जब होस्ट सेल के अंदर उसको एकोमोडेट करने की क्षमता नहीं होती, द होस्ट सेल रप्चर्स, फट जाता है होस्ट सेल एंड द पैरासाइट जो है लिबरेट हो जाता है ब्लड सर्कुलेशन में. ठीक है, और फिर वहां से दे अगेन इन्वेड द न्यू सेल ऑफ द रेटिकुलो एंडो, और फिर वो नए नए सेल्स को इन्वेड करते हैं. तो एमेस्टिगोट फॉर्म जो है बाइनरी फिशन से डिवाइड करके अपने नंबर को बढ़ाते हैं, जिसकी वजह से होस्ट सेल रप्चर हो जाता है और ये ब्लड सेल में सर्कुलेट हो जाते हैं और फिर अगेन नए रेटिकुलो एंडोथेलियल सेल को इन्फेक्ट करते हैं. इन दिस वे द नंबर ऑफ पैरासाइट गोज ऑन इंक्रीजिंग. तो नंबर ऑफ पैरासाइट बार बार इंक्रीज होता जाता है इनके रिप्रोडक्शन से, एंड कंसिक्वेंटली मोर एंड मोर सेल्स ऑफ द होस्ट रेटिकुलो एंडोथेलियम सिस्टम्स आर बीइंग डिस्ट्रॉयड, और ज्यादा से ज्यादा जो सेल्स हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं. ड्यूरिंग द साइकिल अ सर्टेन नंबर ऑफ पॉल, और हमेशा ब्लड सर्कुलेशन में कुछ ना कुछ नंबर ऑफ पैरासाइट्स हमेशा आपको प्रेजेंट मिलेंगे ही. और जो फिलोबिटोमस अर्जेंटिपस है, ये दैट इज सैंड फ्लाई, यूजुअली एक्ट एज एन इनवर्टिब्रेट होस्ट, क्योंकि ये इनवर्टिब्रेट होस्ट है, आर्थ्रोपोडा का है होस्ट ऑफ द पैरासाइट. तो व्हेन द फीमेल सैंड फ्लाई, जो फीमेल सैंड फ्लाई है, सक द ब्लड ऑफ द कालाजार पेशेंट, अगर कोई जो पहले से कालाजार पेशेंट इन्फेक्टेड है और फीमेल सैंड फ्लाई उसका ब्लड सर्व करती है, तो ये मेस्टिगोट फॉर्म ऑफ द पैरासाइट फ्रॉम द ब्लड, जो ब्लड अभी ये जो एमेस्टिगोट फॉर्म जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, अभी मैंने कहा कि हमेशा ब्लड में हमेशा वो प्रेजेंट होता ही है जो अपनी साइकिल के दौरान. तो उस समय जब अगर ब्लड सक करती है तो ये एमेस्टिगोट कर जाते हैं, ये एंटर कर जाते हैं गट ऑफ द सैंड फ्लाई. ठीक है, और वहां पर फिर ये अपने दूसरे फॉर्म में, मतलब सैंड फ्लाई के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं इंटू अनदर मॉर्फोलॉजिकल फॉर्म, दैट इज प्रोमेस्टिगोट स्टेज. प्रोमेस्टिगोट स्टेज जो कि फ्लैजिला वाला स्टेज था. तो प्रोमेस्टिगोट स्टेज है, इट इज ऑल्सो नोन एज लेप्टोमोनाड फॉर्म, इट इज ऑल्सो नोन एज फ्लैजिलर फॉर्म, क्योंकि इसके अंदर फ्लैजिला है. यू कैन सी इन द गट ऑफ द सैंड फ्लाई, ये फॉर्म कहाँ मिल रहा है, फ्लैजिलेटेड फॉर्म कहाँ मिल रहा है, सैंड फ्लाई द सेकेंडरी होस्ट के गट में. इन द गट ऑफ द सैंड फ्लाई द मेस्टिगोट फॉर्म ट्रांसफॉर्म्स इंटू द प्रोमेस्टिगोट फॉर्म. अब ये जब सक हुआ था तब किस फॉर्म में था, मेस्टिगोट फॉर्म में था, अब ये सैंड फ्लाई के अंदर जाके ये प्रोमेस्टिगोट फॉर्म में चेंज हो जाएगा. अ फुल्ली डेवलप्ड प्रोमेस्टिगोट इज लॉन्ग
cylinder, simple spindle shaped, measuring 15 to 20 μm in length. You can see the figure. See, ये ये mastigote form ये human में था, और ये जब ये sand fly के अंदर जाके ये change हो जाता है. इसमें देख सकते हैं ये elongated है. ये exonym देखिए, यहाँ पे exonym जो निकल रहा था यही continue होके flagella बन गया. Exonym, basal body, और यहाँ भी kinetoplast है and nucleus है. A single nucleus lies in the center. अभी हमने दिखाया, while kinetoplast basal body near the anterior end मिल रहा है, in front of the kinetoplast is formed eosinophilic vacuoles, वहाँ पे मिलेंगे. A single long flagellum, एक ही flagella हमें दिख रहा है, flagellum originates from the basal body which protrudes outside the body, जो कि body के outside एक lumbar है. Flagellum is almost the same length of body, या जो flagellum का length है वो body के length या उससे भी बड़ा हो सकता है. जो promastigote form multiply by binary fission, वो भी अपने number को increase करने के लिए binary fission से multiply करता है. After multiplying the जो parasite अभी कहा था sand fly के gut में था, वो उसके pharynx में चला जाएगा और उसके प्रोबोसिस में चला जाएगा, क्योंकि अब इसको फिर अपने दूसरे होस्ट को फाउंड करना है. अब जो इसका एमेस्टिगोट फॉर्म, प्रोमेस्टिगोट फॉर्म का जो लाइफ साइकिल है वो सैंड फ्लाई के अंदर कंप्लीट हो गया. अब नाउ इट हैज अगेन वो मैन चाहिए, तो बाय नाइन्थ डे ऑफ द एंट्रेंस ऑफ द फैरिंग्स, बकल कैविटी एंड प्रोबोसिस, द इंसेक्ट होस्ट गेट्स कंप्लीटली ब्लॉक्ड बाय द फ्लैजिलेट्स. 9 दिन के अंदर इसके जो पूरे फैरिंग्स है जो सैंड फ्लाई के, वो पूरे ब्लॉक हो जाते हैं, इतना ज्यादा नंबर हो जाता है. इट हैज बीन ऑब्जर्व दैट इफ द सैंड फ्लाई टेक फ्रूट और प्लांट जूस आफ्टर द फर्स्ट इन्फेक्टेड ब्लड मील, अगर उसने ब्लड मील लिया उसके बाद फ्रूट और प्लांट जूस अगर उसके बाद लिया, तो ये पैरासाइट और बहुत तेजी से मल्टीप्लाई करते हैं. व्हेन सच पैरासाइट ब्लॉक सैंड फ्लाई बाइट अ हेल्दी पर्सन, और ऐसा पैरासाइट अगर हेल्दी पर्सन को बाइट करेगा तो इन्फेक्शन रीच कर जाएगा न्यू होस्ट में, तो अब एक नया मैन या प्राइमरी होस्ट फिर इन्फेक्ट हो जाएगा. इनसाइड द बॉडी ऑफ द न्यू होस्ट, ये जो प्रोमेस्टिगोट फॉर्म है ये एंटर करेगा बॉडी ऑफ द न्यू होस्ट, और वहां से वो कहां उसका जगह है जाने का, दैट इज द रेटिकुलो एंडोथेलियल सिस्टम हियर. और फिर वहां आके वो मैन के अंदर, क्योंकि एमेस्टिगोट फॉर्म में रहता है, फिर वो प्रोमेस्टिगोट फॉर्म एमेस्टिगोट फॉर्म में चेंज हो जाएगा, और जो अभी हमने साइकिल बताया वो फिर रिपीट होने लगेगा. फॉर्म अंडरगोज मल्टीप्लीकेशन टू रिपीट द साइकिल. Now, what is the mode of the transmission? So, sand fly act as the transmitting. एक man से दूसरे man में ले जाने के लिए ये sand fly disease है. In India जो है Phyllobotomus is a common vector. यहाँ पे ये common vector है. An infected sand fly, अभी जैसे हमने बात किया कि अगर एक sand fly infected है और एक वो normal healthy person को bite करती है, blood उसका suck करती है, तो उसमें वो liberate कर देती है parasite flagellate, जहाँ पे वो wound cause करती है अपना proboscis, जहाँ पे वो घुसाती है वहाँ पे wound cause होता है, वहाँ पे ये सारे liberate हो जाते हैं. In this way transmission of Leishmania donovani from a kalazar patient to the healthy one occurs. इससे एक दूसरे healthy host में जाता है. Beside this, और बहुत सारे दूसरे भी तरीके हैं जो इसके हो सकते हैं, जैसे कि transmission through blood, transfusion, congenital infection है, या during coitus भी हो सकता है. ये सारे ये तीनों points जो हैं ये ऐसे भी हो सकता है, पर mainly ये bite sand fly के bite करने से होता है. This you can see the figure of the life cycle. We will start with यहाँ पे sand fly ये number one है. Sand fly takes the blood meal. वो blood meal लिया, infects, injects promastigote stage endothelium. और ये promastigote जो stage है flagella वाला, वो देखिए skin के अंदर आ गया. ठीक है. और now promastigotes are phagocytized by microvilli. माइक्रोफेजेस में फैगोसाइट करके उसको अंदर ले जाएंगे. फिर प्रोमेस्टिगोट ट्रांसफॉर्म, अब ये फ्लैजिला वाला फिर एमेस्टिगोट फॉर्म में हो गया. अब देखिए ये एमेस्टिगोट फॉर्म ढेर सारे, एक से कितने सारे बन गए, मल्टीप्लाई एंड वो रप्चर हो गया. अभी पहले मैंने बताया था कि जब ये भर जाता है सेल के अंदर तो रप्चर कर जाता है, और रप्चर करके
ब्लड सर्कुलेशन में रहता है और फिर सैंड फ्लाई अगर वहां पे ब्लड मिल लेगा तो वो इन्फेक्ट हो जाएगा दिस एमएसटी बोट फॉर्म से। ये इंजेक्ट हो गया, इंजेक्शन ऑफ पैरासाइट सेल्स ये गए, फिर अब ये एमएसटी बोट फॉर्म जो है ये फिर सैंड फ्लाई के अंदर फ्लैजिलेटेड में आ जाएगा और उसके मिड गट और प्रोबोसिस में होगा आ जाएगा और डिवाइड करेगा बाइनरी फिशन से और फिर वापस ये साइकिल चलता रहेगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जहां आई का ट्रायंगल है दैट इज द इन्फेक्टिव स्टेज और जहां डी है वो डायग्नोस्टिक स्टेज है। ये मतलब अगर हम ब्लड में अगर हम उस किसी मैन का सैंपल लेते हैं और एमएसटी गोट फॉर्म मिलेगा तो वो डायग्नोस्टिक स्टेज होगा। ये है इन्फेक्टिव स्टेज, ये है ये जहां से वो इन्फेक्ट करता है। पैथोलॉजी इसका क्या है, द इंक्यूबेशन पीरियड, व्हाट इज द इंक्यूबेशन पीरियड, इंक्यूबेशन पीरियड वो है द पीरियड बिटवीन द टाइम ऑफ इनिशियल इन्फेक्शन, जब उसने इनिशियली इन्फेक्ट किया लेकिन उसका क्लिनिकल सिम्टम्स अपियर होने में टाइम लगता है, तो जो टाइम इनिशियल इन्फेक्शन से अपियरेंस ऑफ क्लिनिकल सिस्टम में होता है उसको हम लोग कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। वो वेरी कर सकता है, 3 to 6 months भी हो सकता है, ईयर्स भी लग सकता है। और लेशमानिया डोनोवानी क्या डिजीज कॉज करता है, दैट इज नोन एज कालाजार और विसरल लेशमानियासिस। इसके क्या क्या कैरेक्टर्स हैं, हाउ कैन यू कैरेक्टराइज दिस डिजीज, इसमें आपको कंटिन्यूअस डिसकंटिन्यूअस फीवर, इनिशियल फेज ऑफ डिजीज में आपको फीवर आ सकता है, फिर स्प्लीन, द स्प्लीन शोज वेरियस डिग्री ऑफ एनलार्जमेंट भी है इसमें, इंफेक्शन स्प्लीन का एनलार्जमेंट हो जाता है, कैप्सूल कवर हो जाता है, थिकेंड हो जाता है स्प्लीन, लीवर का एनलार्जमेंट भी हो सकता है इसमें, लीवर अगर बहुत ज्यादा ग्रेटली डैमेज हो तब नॉर्मली जॉन्डिस होगा, ऐसे जॉन्डिस नहीं होता है लेकिन अगर बहुत ज्यादा लीवर डैमेज हो जाएगा तब जॉन्डिस भी हो सकता है। चेंज इन बोन मैरो, लेशमानिया इन्फेक्शन कॉजेस एबनॉर्मल इंक्रीज इन द नंबर ऑफ नॉर्मल सेल्स, ये हीमोपोएटिक एक्टिविटीज ऑफ बोन मैरो को डिस्टर्ब करता है। स्किन में मेन इसका जो आइडेंटिफिकेटिव है वो स्किन पे डार्क पैचेस, रफ एंड हार्श पैचेस हो जाता है, इसको देख के हम लोग पहचान में आता है ये कालाजार है। कालाजार मतलब काले काले धब्बे जैसे स्किन में होते हैं, देयरफॉर ह्यूमन नेम कालाजार। एनीमिया भी प्रोफाउंड क्योंकि ये रेटिकुलो एंडोथीलियल में हीमोलिसिस बार बार आरबीसी को डिस्ट्रैक्ट करता है तो एनीमिया हो जाएगा। लिम्फ लोड में चेंज हो सकता है, पैरासाइट्स हैव बीन कभी अगर लिम्फ लोड में अब चाइना या उसमें कहीं पर कहीं कभी कभी देखा गया है। इंटेस्टाइन में भी लेजन मतलब कि घाव क्रिएट कर सकता है सेकेंडरी एज अ सेकेंडरी इन्फेक्शन। ट्रीटमेंट है इसका मेनली, इसके ट्रीटमेंट के लिए कुछ दवाएं हैं जो हम लोग देते हैं वो इसमें मेनली हम लोगों को ट्रीटमेंट होने के बाद बच्चों में होने से बहुत मुश्किल होता है, बहुत कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। ये कुछ ड्रग्स हैं, ये सारे ड्रग्स हैं जो कि इसके इलाज के लिए दिए जाते हैं। और उसका मेन हम लोग को व्हाट प्रिकॉशन इसके लिए बहुत जरूरी है, तो मेन अगर अभी कंट्रोल द वेक्टर पॉपुलेशन, हम अगर वेक्टर पॉपुलेशन को कंट्रोल करें, सैंड फ्लाई को पॉपुलेशन को कंट्रोल करें तो बहुत तरह से हम लोग बच सकते हैं। प्रिवेंशन ऑफ सैंड फ्लाई है मॉस्किटो नेट लगा के, डोर और विंडो में स्क्रीन लगा के, या पेरियोडिक फ्यूमिगेशन से, अवॉइडिंग द ग्राउंड फ्लोर स्लीपिंग, इफेक्टिव ट्रीटमेंट बाय स्पेसिफिक ड्रग्स। और उसके बाद ये प्रिकॉशंस के बाद भी अगर हो जाता है देन द ओनली ट्रीटमेंट इज ड्रग्स और द मेडिसिन आई टोल्ड यू, दीज मेडिसिन कैन। तो दिस इज अबाउट Um...